क्या आप जानते हैं तुलसी जिसे बेसिल भी कहते हैं उसके अंदर एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरस और एंटी फंगल तत्व पाए जाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं भावना और चटकारे व्यंजन में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूं तुलसी और अदरक की बहुत ही हेल्दी चाय की रेसिपी। यहाँ पर एक पैन में मैं 1 कप पानी डाल दूंगी और गैस का फ्लेम हाई करके इसे बॉईल होने के लिए रख देंगे। इसके बाद यहाँ पर मैंने तुलसी ले ली है। तुलसी को मैंने मंजरी के साथ लिया है फ्रेंड्स, और इसके साथ ही मैंने अदरक के कुछ टुकड़े ले लिए हैं और इसे हम इस खलबत्ते में क्रश कर लेंगे। इस तरह से हमें इसे बारीक क्रश कर लेना है। तो ये हमारा जो अदरक है क्रश किया हुआ वो भी रेडी है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं पानी उबलने लग गया है और अब इसमें हम ये क्रश किया हुआ अदरक डाल देंगे और साथ ही तुलसी भी इसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स, तुलसी मंजरी के साथ बहुत ही अच्छा टेस्ट देती है और ये हेल्थ के लिए भी बहुत ही अच्छी होती है। और इसे हमें थोड़ी देर के लिए बॉईल करना है। आप देखेंगे थोड़ी देर बाद इसका कलर भी चेंज हो जाएगा। और फिर इसमें मैं चाय पत्ती डाल दूंगी। मैंने यहाँ पर 2 चम्मच चाय पत्ती ली है। आपको अगर ज़्यादा लगती है तो आप कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं आपके टेस्ट के हिसाब से। और इसे हम उबलने देंगे। 2 या 3 मिनट के लिए इसे उबलने देंगे। आप देख सकते हैं इसमें अच्छे से उबाली आ गई थी। और अब इसमें मैं 1 कप दूध डाल दूंगी और इसे हमें बॉईल करना है फिर से। फ्रेंड्स, जब भी हम चाय बनाते हैं तो एक ही चीज़ का ध्यान रखिए, जितने अच्छे से बॉईल होगी उतना ही अच्छा कलर आएगा चाय का और उतना ही अच्छा टेस्ट आएगा जो हमने इसमें अदरक और तुलसी डाली है। तो देखिए यहाँ पर इसमें उबाल आ चुका है। और अब इसके बाद इसमें मैं शक्कर डाल दूंगी। फ्रेंड्स, शक्कर आप आपके टेस्ट के अनुसार आप कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर 3 चम्मच शक्कर डाल दी है। जो छोटा स्पून होता है हमारा चाय का, उससे मैंने 3 चम्मच डाले इसमें और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब इसे हम थोड़ी देर के लिए और उबाल लेंगे ताकि इसमें शक्कर अच्छे से घुल जाए। तो फ्रेंड्स, इसमें भी उबाली आ चुकी है और आप देख सकते हैं इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आया है। मतलब हमारी जो चाय है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। तो हमारी तुलसी अदरक की चाय रेडी है और अब हम गैस बंद करके इसे छान लेंगे। ये तो यार ऐसे मैं यहाँ दिखेगी पर डालते हो। मिट्टी के कप ले रही हूँ। आप आपकी चॉइस के हिसाब से कोई भी कप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारी तुलसी और अदरक की चाय बनके तैयार है। बरसात के मौसम में और सर्दियों के मौसम में ये बहुत ही हेल्दी होती है। कफ और कोल्ड के लिए तो ये बहुत ही अच्छी है। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और ढेर सारे चटकारे व्यंजनों के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।